दोस्तों नमस्कार। अभी हमारा जो सीज़न चल रहा है वो है दिन गर्म और रात ठंडी। ऐसे में सर्दी और खांसी जो है काफ़ी परेशान करती है। नाक से जो है पानी जो है बहने लगते हैं और छींक भी बहुत ज़्यादा आती है। ये एक बहुत ही साधारण सी बात है, लेकिन इससे हम काफ़ी परेशान हो जाते हैं। इसके लिए मैं छोटा सा टिप्स बता रहा हूँ, जिससे आप दिनचर्या में अपने यूटिलाइज कर सकते हैं। तो इसकी जो पहली दवा जो बनती है वो है एलियम सिपा। एलियम सिपा को 6 पोटेंसी में आप दिन में 3 से 4 बार लें, और उसके साथ में रस्टक्स 6 पोटेंसी में दिन में 3 से 4 बार लें, और हर 2-2 घंटे पे 2-2 बूंद जीभ पे डायरेक्ट आप टपकाते रहें। इसके अलावा जो है वो है सबेलिला। सबेलिला भी 6 पोटेंसी में लें या 30 पोटेंसी में लें। बहुत ज़्यादा छींक हो तो इंडियम इंडियम 30 पोटेंसी में या 6 पोटेंसी में या 12 पोटेंसी में, लोअर पोटेंसी में। याद रखें कि लोअर पोटेंसी जो है हायर पोटेंसी से बहुत जल्दी काम करती है। इसे हर 2-2 घंटे पे लेते रहें। आशा है ये छोटा सा वीडियो आपकी दिनचर्या में काफ़ी हद तक सहायता देगा। अगर अच्छा लगे तो आप इसे काइंडली शेयर अवश्य करें, ताकि अन्य लोग भी इसके बारे में जानें। जय हिंद, नमस्कार। लॉन्ग लिव होम्योपैथी, लॉन्ग लिव हैनीमैन।